नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल ऑनलाइन सॉल्यूशन में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं HSC CHSL 2018 स्किल टेस्ट का रिजल्ट जारी हो चुका है, जो कि कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल का एग्ज़ाम CHSL का था, जिसके रोल नंबर और रिज़ल्ट वाइज जारी किए गए हैं। नाम और रोल नंबर से कैसे क्या करना है सारी PDF के बारे में मैं जानकारी आपको बताने वाला हूं। तो फ्रेंड्स, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा लें, जिससे कि आप देख पाएंगे हर रोज़ एक नई वीडियो। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपने फ़ोन या कंप्यूटर के गूगल क्रोम ब्राउज़र पे आना है। यहाँ आपको डाल देना है सरकारीरिजल्ट.com। सरकारीरिजल्ट.com डालने के बाद आपको रिजल्ट वाले कॉलम में दिखाई दे जाएगा SSC CHSL 2018 इसकी टेट रिजल्ट 2021। इसमें आपको नीचे आना है। यहाँ आपको देखने को मिल ही जाएगा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल एग्ज़ाम CHSL रिक्वायरमेंट 2018 की थी। तो इसमें आपको नीचे आ जाना है। यहाँ देखिए आपको स्किल टेस्ट रिजल्ट की 3 लिस्टें देखने को मिलेंगी। तो देखिए आपको तीनों लिस्टों के बारे में विस्तार से बताता हूँ। लिस्ट फर्स्ट को ओपन कर लेते हैं। ये देखिए 3 पेज की PDF है फ्रेंड्स। तो यहाँ आपको दिखाई दे जाएगा कंबाइंड हायर सेकेंडरी 10+2 एग्ज़ाम लेवल। ये लिस्ट फर्स्ट कैंडिडेट क्वालिफाइड फॉर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन फॉर द पोस्ट ऑफ DEO इन डिपार्टमेंट अदर देन C&AG। रोल नंबर, ये देखिए रोल नंबर और नाम आ रहे हैं। तो ये 3 पेज की तो इसी तरीके से है। तो इसमें सिर्फ पहले पेज में नाम और रोल नंबर दिए हैं। इसके बाद सेकंड लिस्ट के बारे में बात कर लेते हैं। सेकंड लिस्ट ओपन कर लेते हैं। ये देखिए इसमें दे रखा है कंबाइंड हायर एजुकेशन, वही है लिस्ट सेकंड, लिस्ट ऑफ कैंडिडेट क्वालिफाइड फॉर डॉक्यूमेंट फॉर द पोस्ट DEO इन C&AG। रोल नंबर, ये देखिए इसमें भी इसी तरह से रोल नंबर और नाम है। तो ये देखिए ये तो 25 पेज की PDF है। इसी तरह से बात कर लेते हैं तीसरी लिस्ट की। इसे भी ओपन कर लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये 357 पेज की लिस्ट है। ये बड़ी लिस्ट है। इसे देखिए इसमें भी आपको यहाँ इसी तरह से देखने को मिल रहा है। लिस्ट थर्ड, लिस्ट ऑफ कैंडिडेट क्वालिफाइड फॉर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। इसमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन दे रखा है फ्रेंड्स। फॉर द पोस्ट ऑफ, यहाँ पोस्ट भी चेंज हो जाती है, LDC JSA PA/SA इन रोल नंबर ऑर्डर। तो ये देखिए यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए दिया जाता है, और जिसमें पोस्ट भी चेंज कर दी गई हैं और रोल नंबर और नाम आ रहे हैं। ये 357 पेज की पूरी लिस्ट है। तो फ्रेंड्स ये जानकारी थी HSC CHSL की लिस्ट के बारे में। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।